أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں جس نے ہمیں ہدایت کی راہ دکھائی اور اگر اللہ ہمیں ہدایت کی راہ نہ دکھائے تو ہم کچھ بھی کر نہ پائیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکات اللہ تبارک و تعالیٰ کا صدہ شکر کہ آج ہم اس خوبصورت پروگرام جس کا ٹائٹل ہے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اے آر وائی کیو ٹی وی کی ایک بہت خوبصورت کاوش رہی اور جس میں پاکستان کے مختلف گوشوں سے علاقوں سے ثنا خوانان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شریک ہوئیں جناب پاکستان کے مختلف گوشوں سے آپ نے 24 نگینے یہاں دیکھے جو تین تین کر کے یعنی تین شرکا ہر راؤنڈ ایپیسوڈ میں شامل ہوئیں اور ہم نے ہر ایک ایپیسوڈ میں ایک یا دو ثنا خوانوں کو منتخب کیا اور ان 24 نگینوں میں سے جنہیں ہمارے اے آر وائی کیو ٹی وی کے روح رواں محترم عامر فیاضی صاحب نے آڈیشنز میں جن کی سلیکشن ہوئی تھی سلیکٹ کیا تھا وہ یہاں پہنچی اور پھر 9 نام ایسے کہ جو ماشاءاللہ بہت عمدہ پڑھنے والی ہیں سب نہیں بہت عمدہ پڑھا لیکن کہیں کوئی سنوں پہ گرفت نہیں رکھ پایا تو کہیں کسی نے بہت ڈریگ کر کے پڑھا کہیں کسی کا کلام بہت زیادہ متاثر کن نہیں رہا تو کہیں کسی کی ادائی میں یا ادائیگی میں کوئی مسئلہ آ گیا ایسا ہوتا ہے کہ کبھی ہم دباؤ لے لیتے ہیں ورنہ ہر کوئی بہت اچھا پڑھنے والا یا والی ہوتی ہے کہ جو یہاں اس پلیٹ فارم تک آتی ہے کیونکہ سب سلیکٹڈ ہیں تو سب اچھا پڑھنے والے ہیں جناب وہ 9 کنٹیسٹنٹ جو کہ سلیکٹڈ رہے ان میں سے آپ نے پہلا سیمی فائنل ماشاءاللہ دیکھا جن میں 4 شرکا نے شرکت کی اور ان میں سے ایک شریک کو ہم نے منتخب کیا اس کے بعد دوسرا سیمی فائنل آپ نے دیکھا جس میں 5 شرکا حاضر ہوئے اور ان میں سے 2 مقابلے کی جو شریک ایسی تھی کہ جنہیں سلیکٹ کیا گیا آج وہی 3 نام وہی پیارے پیارے نام قصور سے میری بہن خیر النساء بہت خوبصورت ثنا خواں اور ماشاءاللہ بہت جذب کے ساتھ اور پکے سروں کے ساتھ عقیدت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرشار آواز آج میرے مقابلے کی پہلی شریک ہیں انہیں سلام عرض کرتے ہیں جی السلام علیکم اور آج کی جو فائنل ایپیسوڈ کی آج آپ فائنل ایپیسوڈ دیکھ رہے ہیں جو دوسری شریک ہیں ماشاءاللہ سب ہی ونرز ہیں کیونکہ سب نے اپنے اپنے مقابلوں کو ایک سے زائد مرتبہ جیتا ہے لیکن آج ہم صرف اس وجہ سے یہاں موجود ہیں کہ کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی پوزیشن تو دینی ہے دوسرا نام جناب حیدرآباد سے انزلہ انہیں بھی سلام عرض کرتے ہیں جی السلام علیکم اور اگر آپ لوگ مائک اٹھا لیں گے تو اچھا ہے میرے ناظرین بھی آپ کی آواز سن لیں گے اور آپ کا جواب سن لیں گے فیصل آباد سے جو تیسری شریک ہیں سمرین اکرم آپ کا نام ہے آپ کو سلام عرض کرتے ہیں اور بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آج کا میں پروگرام شروع کروں گی سمرین آپ کے لیے انزلہ آپ کے لیے خیر النساء آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں میری پوری ٹیم کی جانب سے عامر فیاضی صاحب کی جانب سے اور ہمارے جو اے آر وائی کیو ٹی وی کے چیئرمین ہیں حاجی عبدالرؤف صاحب ان کی جانب سے ہمارے منصفین کی جانب سے جناب آج عقیدت و ارادت کے گلزار تو میری یہ کنٹیسٹنٹ کھلائیں گی لیکن آج جو منصفین ہیں ہمارے ساتھ ماشاءاللہ تینوں نام ایسے ہیں کہ میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے اور ہم سب سیکھتے ہیں اور جو پہلی ہماری جج ہیں آف ایئر بھی ہم ان سے سیکھتے ہیں آن ایئر بھی ہم ان سے سیکھتے ہیں بہت فائق اور بہت معتبر نام ہیں جو جب لبکشا ہوتی ہیں تو عقیدت و ارادت کے گلزار کھلاتی ہیں جناب محترمہ تابندہ لاری صاحبہ کو سلام عرض کرتے ہیں سلام علیکم ہماری بہت شکریہ آپ کا آپ یہاں آئیں اور اپنا قیمتی وقت دیتی ہیں بچیاں اور شریک ثنا خواں آپ سے میں بھی سیکھتی ہوں ہم سب سیکھتے ہیں سیکھنے کا ہمارا جو عمل ہے وہ زندگی ختم ہونے تک چلتا ہی رہتا ہے بے شک جب رکے گا تو سمجھو ٹوٹا یہ سلسلہ تو سمجھ لو کہ ہم نہیں فلک نات کا ایک اور درخشاں کوکب مداح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے کی کوئل ہم سب کی پسندیدہ ثنا خواں محترمہ امبر اشرف مقابلے کی دوسری جج آپ سب کی بہت پیاری سلام عرض کرتے ہیں جی السلام علیکم السلام خیریت سے ہیں الحمدللہ دعا دیجئے گا ہماری تینوں شریک ثنا خوانوں کو آپا آپ بھی اور آج کا دن یہ ہے کہ سب بہت اچھے ہیں بس آج نمبر 1 پہ کون ہے نمبر 2 پہ کون ہے نمبر 3 پہ کون بس یہ ہلکی سی گریڈنگ ہے اس سے آپ یہ مت سمجھیں کہ کوئی کم پڑھنے والا ہے سب اچھے ہی آج کے دن اس لمحے میں بس یہ بے شک
हमारी मुकाबले की जो तीसरी मुनसिब हैं, माशाल्लाह मुनफरिद सनख्वा, खुश आहंग हैं, खुश कुलू हैं, खुश नवा हैं, खुश अलहान हैं, हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुदाज से ममलू आवाज है। हम सब की पसंदीदा मोहतरमा सादिया उज़ैर काज़मी सलाम अर्ज कर रहे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप भी? दुआ दीजिए हमारे तीनों कंटेस्टेंट को। तीनों के लिए बेहद दुआएं हैं, बस एक ये कहूंगी कि घबराना नहीं है आप तमाम जी, घबराना नहीं है वाला, घबराना नहीं है। ठीक है जी, तो शुरू करते हैं जनाब हमारे मुकाबले की पहली शरीक। माशाल्लाह बज़्म अफरोज़ हैं और हमारे साथ मौजूद हैं अंजला। मैं चाहूंगी कि आपसे शुरू किया जाए और बिल्कुल घबराना नहीं है, जज्ब के साथ, अकीदत के साथ, रचाओ के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ, पर एतमादी होनी चाहिए। जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता जनाब। पाकिस्तान के तारीखी शहर हैदराबाद से इनका ताल्लुक था और अंजला अंसारी इनका नाम है। वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, बहुत उम्दा पड़ा माशाल्लाह। मुझे घबराहट नजर नहीं आई, मैं बहुत मसरूर हुई कि माशाल्लाह आपने रच के और रचाओ के साथ जज्ब के साथ पढ़ा, अल्लाह सलामत रखे। और दूसरा जो नाम है माशाल्लाह समरीन अकरम, फैसलाबाद से आपका ताल्लुक है। खुशबू है दो आलम में तेरी, खुशबू है दो आलम में तेरी गुले चीदा, किस मुंह
जिस्मों से बयां हो तेरे औसाफे हमीदा। किस्मों से बयां हो तेरे औसाफे हमीदा। तुझ सा कोई आया है, ना आएगा जहां में। तुझ सा अल्लाह। जनाब समरीन अकरम बहुत खूब पढ़ा, और अब मुकाबले की आखिरी शरीक माशा अल्लाह कसूर से आपका ताल्लुक और एक और दमदार और जानदार आवाज खैरुन निसा। आदम से लाई है हस्ती में आरज़ू रसूल कहाँ कहाँ लिए फिरती जुस्तजू रसूल। अजब तमाशा हो मैदान हश्र में जब तमाशा हो मैदान हश्र में बेदम। के सब हो पेश खुदा और मैं रूबरू रसूल कहाँ कहाँ लिए फिरती है जुस्तजू रसूल। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बयान कैसे करे कोई रुतबा आली, बुलंद ज़ौक़े सना हो तो नात होती है, किसी ने लिखा पढ़ा हो
तो शेर होते हैं, किसी पे उनकी अता हो तो नात होती है, और नजर में उसवाए आका, लबों पे नामे हुजूर, मदीना दिल में बसा हो तो नात होती है। आज जनाब हमारे तीनों शुरका फैसलाबाद, हैदराबाद, पाकिस्तान के तारीखी शहरों से आपका ताल्लुक, कसूर माशाल्लाह सौत व सदा के हवाले से, फन नवा के हवाले से, एक ऐसा शहर कि जिसे कौन नहीं जानता, बहुत ऐसे नाम हैं जो कसूर ने हमें दिए हैं कि जो सौत व सदा के हवाले से आज कमाल को छूते हुए हमें नजर आते हैं, और ऐसे ही नाम आज भी हमारे साथ मौजूद रहे। तीनों माशाल्लाह कंटेस्टेंट बहुत भरपूर तैयारी के साथ आए, बहुत अकीदत के साथ, मोहब्बत के साथ, जज्ब के साथ, रचाओ के साथ, मुझे पुरएतमादी भी नजर आई, मुझे सुर शनासी भी नजर आई, मगर मेरे जो जजेज हैं, जो मुनसिफीन हैं, उन्होंने कैसा महसूस किया, इन तीनों शुरका ने उन्हें कितना मुतासिर किया जनाब, ये है इम्पोर्टेंट बात। तो जनाब आपा क्या कहिएगा तीनों बच्चों के लिए? पहले तो बात मैं कहूँगी कि जब माइक का इस्तेमाल बहुत जानना ज़रूरी है, फिर ये कि तीनों ने हार्ड पढ़ा है, मिठास थोड़ी कम महसूस हुई। अंजला के बारे में ये कहूँगी बेटा कि वही मैंने कहा कि जब आप अंतरे में गई, अच्छा जब आपने इनका आपका कलाम वाह ठीक है ना, तो आप वाह बहुत लंबा कर लिया, लेकिन आपने नहीं बहुत अच्छा कहा, ठीक है, अंतरे में थोड़ा आप जब ऊपर गई तो थोड़ा सा लग रहा कि कानों को करख्तगी महसूस हुई, तो थोड़ी नरमी रखो, वैसे आपने बहुत। और हैदराबाद के पढ़ने वाले सारे लोगों को मैं कह रही हूँ कि ज़रूरत से ज़्यादा जो आपको सिखा रहे हैं उनसे भी कि ज़रूरत से ज़्यादा लफ्ज़ों को लंबा ना करें, ठीक है? अच्छा दूसरी हमारी फैसलाबाद वाली थोड़ी थकी भी लग रही थी, और बेटा आप ये समझो कि हमें जगह कहाँ लेनी है, किस मुंह से बयां हो तेरे औसाफ़े हमीदा। जब आप तेरे को कंटिन्यू कर लिया औसाफ के साथ तो आपको सांस नहीं मिलेगी, तो ये समझना हमें ज़रूरी है कि कहाँ हमें जगह लेनी है ना, और थोड़ी थकी हुई लगी ना, अगेन खैर उनसा आप सुर नहीं ढूंढे, पक्का नोट आपको पता होना चाहिए, और आपके लिए भी जो है ना आपने सुर लिया अफे आदम नहीं है अदम, ठीक है, ये चीज़ें समझने की हैं। तीनों ने बहुत अच्छा पढ़ा, मुकाबला नहीं था ये आप लोग को अल्लाह ताला ने वो मौका दिया, सुनहरी मौका कि आप आका नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कुछ आज के दिन अपनी अकीदतें निछावर कर दी। बाकी तो ये कि आप सना खान के नाम से जाने जाएं, इससे बड़ा ये सबसे बड़ा इनाम और एजाज है। बिल्कुल अंबर अशरफ, बिल्कुल यही कहूंगी क्योंकि जो चीजें हमने नोट की वो आपा बता चुकी हैं, और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। बस कुछ चीजें होती है, देखिए किसी एक को आगे जाना होता है, किसी एक को थोड़ा सा पीछे रहना पड़ता है, लेकिन माशाल्लाह इतने लोगों में अल्लाह ने आपको चुना है इस मकाम पूरे पाकिस्तान से 24 बच्चियां, हमारी मुबारकबाद भी आपके साथ है और हमारी दुआएं भी आपके साथ हैं। सादिया उज़ैर काज़मी, मैं बस इतना ही कहूंगी कि आप तीनों वो चुनिंदा सनाख्वां हैं कि जो काफी सारे मराहिल तय कर यहाँ तक पहुँचे हैं, तो आप तमाम पे तो वैसे ही इतना करम है, बेशक। तो बस आज दिल छोटा ना कीजिएगा, एक एक पॉइंट से कुछ उतार चढ़ाव के वजह से जिसमें कहाँ जहाँ लैकिंग्स थी उस वजह से नंबर आगे पीछे हुए हैं, वरना तो आप तमाम पे बड़ा करम है। जनाब हमारे साथ स्पॉन्सर्स भी हैं और तहाइफ भेजे हैं स्पेशली इन कंटेस्टेंट्स के लिए, हमारे जजेस के लिए, मेरे लिए, यकीनन जो हौसला अफजा है हम सब के लिए। फूड बस्ती की जानिब से मुगलिया निम्को थोड़ा सा तो नमकीन हो जाए, बहुत शुक्रिया जी, बहुत मजेदार और लजीज निम्को जो हमने थ्रू आउट हमें हर एपिसोड में मिली, और बहुत शुक्रिया आपका। इन्होंने आज पहली पोजीशन होल्डर के लिए जो भी इन तीनों में से होंगी वॉशिंग मशीन का तोहफा भेजा है जी, बहुत शुक्रिया। और आप यकीनन खुश भी होंगे ये सुन के, चेहरे पे तासुरात नहीं आ रहे, घबराए नहीं, आप तीनों विनर्स हैं, जब यहाँ मौजूद हैं विनर्स हैं, बस आज सिर्फ पोजीशंस का फैसला हो रहा है जनाब। सेकंड पोजीशन होल्डर के लिए फूड बस्ती की जानिब से माइक्रोवेव ओवन, और थर्ड पोजीशन होल्डर के लिए एक अदद पेडिस्टल फैन है जी, माशाल्लाह।
हबीब ऑयल्स की जानिब से हम बहुत मशहूर हैं मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा के, और फाइनलिस्ट के लिए, जजेस के लिए और इस जर्राए नाचीज के लिए तहाइफ भेजे गए हैं जनाब। अच्छा, और जो जजेस आज के एपिसोड के सिर्फ नहीं, थ्रू आउट उन्होंने जी जो हमारे सिलेक्शन, आपने राउंड्स 8 देखे, फिर 2 सेमीफाइनल देखे, फिर 1 आज का फाइनल, सबके लिए की मैनेजमेंट है जो माशाल्लाह हमेशा कोई भी कहीं भी हम मुकाबले में कोई भी हो, कोई बच्चा जो है हम, ये नाम भी हबीब है और ये मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरशार हैं माशाल्लाह। इन्होंने फर्स्ट पोजीशन होल्डर के लिए अवन टोस्टर भेजा है, सेकंड पोजीशन होल्डर के लिए जूसर ब्लेंडर है और थर्ड पोजीशन होल्डर के लिए टोस्टर है जनाब। ये तहाइफ इनके साथ जाएंगे, रहीम स्टोर की जानिब से लाहौर में ये स्टोर है, ये उम्रा पैकेजेस भी दे रहे हैं जो वहां से ज्यादा शॉपिंग कर रहा है। और आज के जो फर्स्ट पोजीशन होल्डर होंगी मेरी शरीक मुकाबले की, उनको बाइक दी जा रही है जनाब, वो सेट पे मौजूद नहीं है लेकिन बाइक इनको जरूर मिलेगी इंशाल्लाह। और जनाब हाजी जो हमारे एआरवाई के चेयरमैन हैं जनाब एआरवाई के हाजी अब्दुल रऊफ साहब, यकीनन आप की जानिब से तीनों शुरका के लिए यादगारी, मैं समझती हूँ शील्ड्स हैं, खुसूसी शील्ड्स हैं, और ये जो यादगारी शील्ड्स हैं ये आप तीनों के साथ जाएंगी, तो अब तो कोई मामला रह ही नहीं गया ना कि मैं फर्स्ट हूँ, मैं सेकंड हूँ या मैं थर्ड हूँ। जजेस आप आ जाए तो हम अपने, आ जाइए विनर का, तीनों ही विनर्स हैं लेकिन मैं पोजिशन का जो है वो अनाउंसमेंट बाकायदा कर दूं। मुकाबला नातख्वानी बराए मस्तूरात मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालेहि वसल्लम सीजन 7 थर्ड पोजीशन हासिल की है जनाब, फैसलाबाद से आपका ताल्लुक है समरीन अकरम, बहुत मुबारक हो समरीन आपके लिए। एआरवाई क्यूटीवी की जानिब से, हाजी अब्दुल रऊफ साहब की जानिब से खुसूसी यादगारी शील्ड है, सादिया आ जाइए, ये आपके साथ जाएगी। इसके अलावा हबीब ऑयल की जानिब से एक टोस्टर आपके साथ जाएगा, और फूड बस्ती मुगलिया निम्को की जानिब से एक पेडिस्टल फैन आपके साथ जाएगा। दूसरा नाम के जिन्होंने आज के इस मुकाबले में दूसरी पोजीशन हासिल की है जनाब, हैदराबाद से आपका ताल्लुक है अंजला अंसारी, 24 नंबर आपने हासिल किए हैं। अंबर अशरफ की जानिब से, अंबर अशरफ के हाथों से आपको ये एजाजी शील्ड दी जा रही है माशाल्लाह। सेकंड पोजीशन होल्डर के लिए जूसर ब्लेंडर था हबीब ऑयल की जानिब से, और माइक्रोवेव अवन वो आपके साथ जाएगा। और जनाब एआरवाई क्यूटीवी के चेयरमैन हाजी अब्दुल रऊफ साहब की जानिब से, मोहतरम आमिर फयाजी साहब की जानिब से ये यादगारी शील्ड हैं जो आप सबके साथ जा रही हैं। जनाब आज के मुकाबले की जो पहली पोजीशन होल्डर हैं, कसूर से आपका ताल्लुक है, खैरुन्निसा आपका नाम है, 27 नंबर आपने हासिल किए हैं। हाजी अब्दुल रऊफ साहब की जानिब से ये खुसूसी एजाजी यादगारी शील्ड आपके साथ जाएगी, मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा ये शील्ड आपको पेश कर रही हैं, बहुत मुबारक हो, अदम से लाई है हस्ती में आरजुए रसूल। जो फर्स्ट पोजीशन होल्डर हैं उनके लिए अवन टोस्टर है हबीब ऑयल्स की जानिब से, और रहीम स्टोर की जानिब से एक अदद बाइक है जो आपके साथ जाएगी, और फूड बस्ती की जानिब से आपके लिए एक अदद वॉशिंग मशीन है। तो जनाब ये सब बहुत काम की चीजें हैं लेकिन सबसे ज्यादा जो अहम चीज है वो ये है कि आप तीनों ने पार्टिसिपेट किया, आप तीनों इस मुकाबले की शरीक रहीं और आप तीनों ने पोजीशन हासिल की। अपनी बहुत प्यारी जजेस जो बज़्म अफरोज रहीं और मुस्तकिल जज मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा, एक फायक और मुहतरम नाम, मोतबर नाम के जिनकी जिनका दस्ते शफकत हमेशा हमें हासिल रहता है और हम इनसे बहुत कुछ सीखते हैं, आपका बहुत शुक्रिया आपका। तो इस मुबारक सहारतों में हम इस बज़्म में मौजूद रहे और हाजी साहब से भी, और बहुत मुबारकबाद के ख़वातीन के लिए ये इस शोबे में आगे बढ़ने के मौके फराहम कर रहे हैं। तो इन द एंड आप सबका बहुत शुक्रिया, आप सबकी मोहब्बतें, आप सबकी अगर दुआएं हमारे साथ रहेंगी तो इंशाल्लाह ज़वजल मिदहत मुस्तफ़ा या किसी और प्रोग्राम की इस तरह जिसमें पाकिस्तान का टैलेंट हम इस प्लेटफॉर्म तक ला सकें या किसी और प्रोग्राम के ज़रिए आगे आ सकें जनाब हमारे पाकिस्तान के टैलेंटेड बच्चे बच्चियाँ, तो हम दुआ करेंगे इन सब के लिए और आप सब के लिए। हम सबको दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।